तो दोस्तों सेल्फ मारो, इसका साउंड सुनिए कैसा साउंड है, टिंग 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 कर रहा है, ठीक है ना। बिना मोबाइल का कारण ऐसा हो गया। रॉक आर दोनों चीज़ों का देखिए, इंजन ऑयल हम लोग डाल दिए, इंजन ऑयल सही उठ रहा है, ठीक है ना। मतलब ऑयल पम्प जो है सही काम कर रहा है, मोबाइल पम्प ऑयल पम्प। तो कैम रॉकर बिल्कुल घिस चुका है और बिल्कुल ख़त्म है, ये सब बदलना पड़ेगा, तब जाकर साउंड आएगा लाइन में। तो दोस्तों उनको बोले करीब 2000 के आसपास खर्चा होगा, 2025 बोला अभी किसी तरह चला दो, बाद में कर लेंगे। तो दोस्तों फटाफट हम लोग लगाओ ना, ढक्कन को लगा लेते हैं। जब बड़ा बच्चा पे नहीं बैठा, उन्होंने बोला 10-15 दिन चलाएंगे, फिर बता देना ठीक है, कोई बात नहीं, चलाइए, चलेगा ना ना, आराम से चलना तो चाहिए, थोड़ा रिक्स से, कोई बात नहीं, चलाइए जब तक। उन्होंने बताया अगर जब बंद होगा तब तो बनाएंगे। चलो कोई बात नहीं, हम लोग करते रहे। तो दोस्तों चैनल पे अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साइड में बेल आई घंटी मिलेगा उसको प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों इसमें गाड़ी आ गया दूसरा होंडा का, ठीक है, इसका वाइजर ख़राब हो गया। और हम लोग का एरिया में सुबह का टाइम बारिश हो रहा है, हल्का फल्का, उतना नहीं, पावरफुल नहीं है, लो पावर का बारिश। तो इसका काम होगा, तो मेरा आदमी इधर टाइट कर रहा है। तो दोस्तों वीडियो फुल देखेगा, ठीक है ना। चलो टैंक को फंसा लेते हैं, टैंक फंसाते हैं, ठीक है ना। अभी टाइफिट ढक्कन जो टाइफिट कवर जो लगाते हैं, अभी साउंड थोड़ा कम आएगा, टिक टिक कम सुनाई देगा, ठीक है ना। तो दोस्तों आगे जाएगा, रुको आगे जाएगा, फंसाओ, चलो फंसाओ फंसाओ, आगे आगे, चलो सेंटर क्या ना मार के देखे बैठ के। तो फटाफट हम लोग टैंक का 92 बोल फंसा लेते हैं, लगाओ 92 नंबर, ये बैठ गया ना। तो दोस्तों मोबाइल कितना निकला, 50 ग्राम भी नहीं निकला। जो नीचे में गमला में था ना वो हम लोग का ही था, थोड़ा सा 2-4 बूंद निकला, हो गया 50 ग्राम, 25 ग्राम मान लीजिए, 25 ग्राम हो गया ना। साथ दिखा गाड़ी हल्का मीडियम करता है, अगर सीज होने तो कम से कम नीचे कम से कम 5000, इंजन के रंग रंग खुलना पड़ता, क्लास में तो सब बर्बाद हो जाता है। उठा लो। तो दोस्तों करेंगे स्टार्ट इसको एक बार, हाँ। तो चाबी हो गया 1 और इसका साउंड। तो दोस्तों पेट्रोल पंप हम लगाएंगे, अभी लगा देंगे पेट्रोल, ठीक है ना। पेट्रोल पंप खुला, कार्बोरेटर का तेल से चल रहा है। चलो लगा लेते पेट्रोल पाइप, इसका अंदर साउंड जो है हेड ब्लॉक का काम करना पड़ेगा। बंद हो गया 1, इसका जो साउंड है तो दोस्तों अभी कम सुना देता है, रॉकर क्या बदलना पड़ेगा, जैसे हम लोग बदलेंगे तो अलग से वीडियो बना देंगे, कितना खर्चा हुआ, क्या क्या लगा, और साउंड कैसे सही होता है, 10-15 दिन बाद ही काम होगा। तो दोस्तों वॉश भी कर दिए। तो दोस्तों फिर मिलते नेक्स्ट